आज हम आपको ट्रांसफॉर्मर की हमिंग के बारे में बताते हैं। देखना, ट्रांसफॉर्मर जो ये आवाज़ आ रही है इसे हमिंग बोलते हैं। देखो साउंड जो आ रहा है, ये ध्यान से सुनिए। इसको बोलते हैं हम ट्रांसफॉर्मर की हमिंग। देखो कैसे साउंड आ रहा है। ये 5 MVA ट्रांसफॉर्मर है। इसको बोलते हैं हमिंग, ट्रांसफॉर्मर की हमिंग। सुनिए सुनिए ट्रांसफॉर्मर की हमिंग के बारे में।